Good morning everyone. How are you all? I hope you are all fine. Today is your English term and I am your English teacher of Shamir. And as you know, this is your English book. जैसा कि आपको पता है ये आपकी English की book है. And we have read sound of vowel E page number 26. जैसा कि आपको पता है कि हम page number 26 sound of vowel E पढ़ चुके हैं. And now इस टर्न टू पेज नंबर 27 ई साउंड वर्ड्स का टर्न है. लुक योर फर्स्ट राइम वर्ड इज ई डी एड ई डी एड. नाउ स्टार्ट बी ई डी बेड B E D bed. Bed means bistar. F E D fed. Fed. Fed means khilaya. L E D led. Led means aage badhna. R E D red. Red. Red means lal. W E D wed. Wed. Wed means shaadi karna. B E G beg. Beg. Beg means nivedan karna. E G G egg. Egg. Egg means anda. K E G keg. Keg means pipa. L E G leg. Leg. Leg means tongue. P E G peg. Peg. Peg means khuti. And your third rhyme word is N. E N N D E N den. Den. Den means gufa. H E N hen. Hen. Hen means murgi. M E N man. Man. Man means aadmi. P E N pen. Pen. Pen means kalam. T E N ten. Ten. Ten means thus. And your next rhyme word is at. E T at. B E T bat. B E T bat. Bat means shirt. G E T get. Get. Get means प्राप्त करना, कोई चीज प्राप्त करना. J E T jet. Jet. Jet means जेट एक रॉकेट का नेम है. एल ई टी लेट. लेट. लेट मीन्स चलो. जैसे लेट्स वॉक, चलो चलते हैं. लेट्स गो, चलो जाओ. एम ई टी मैट. मैट. मैट मीन्स मिला. योर नेक्स्ट टाइम वर्ड इज ई एल L. L. B. E. L. L. Bell. Bell. Bell means ghanti. C. E. L. L. Cell. Cell. Cell means kaksh. F. E. L. L.
fell, fell, fell means गिर गया. S E L L, sell, sell, sell means बेचना. T E L L, tell, tell, tell means कहना. Your next time word is E E E. B E E B. B means madhumakhi. F E E fee. Fee. Fee means shulk. L E E Lee. Lee. Lee means shant sthan. कोई बहुत ज़्यादा सूम साम सन्नाटे वाली जगह. एन ई ई नी. नी. नी मीन्स नीम सर नेम के लिए यूज़ होता है. एस ई ई सी. सी. सी मीन्स देखो. आई होप आपको बहुत अच्छे से इसकी साउंड समझ आई होगी. Next, let's read more sentence. अब आपके हैं sentence. M E G Meg. I S is a H E N hen. Meg is a hen. Meg एक मुर्गी है. Meg, M E G, Meg, I S is a R E D, red, red means red color, lal. H E N, hen, hen means murgi. Meg is a red hen. Meg एक लाल मुर्गी है. आपको दिख रहा है ना स्क्रीन पर Meg कैसी मुर्गी है? लाल मुर्गी है. M E G Meg. I S is. Meg is. M Y my. My means meri. P E T pet. Pet means paltu. H E N hen. Hen means murgi. Meg is my pet hen. Meg meri paltu murgi hai. M E G Meg. H A S has. Meg has. A N N E G G egg. Meg has an egg. Meg के पास क्या है? Egg. Egg means अंडा. Meg के पास अंडा है. M E G Meg. E G G egg. Meg egg. Meg egg. Egg means anda. I S is W E T wet. Meg egg is wet. Wet means gila. Meg ka egg kaisa hai? Meg ka anda gila hai. Look at the pictures and circle the correct words. Ye aapki exercise hai, page number 29. So look at the picture. Picture dekhiye aap. कौन सी है? टेल मी वॉट इज दिस. गुड, दिस इज जेट. सो करेक्ट वर्ड इज, विच वर्ड इज करेक्ट? हेयर आर टू वर्ड्स. यहाँ पर टू वर्ड्स हैं, दिस वन एंड दिस वन. सो टेल मी विच वर्ड इज करेक्ट. और ये हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा वर्ड करेक्ट है? गुड, फर्स्ट ऑफ ऑल हमें इसकी रीडिंग करनी होगी. जे ई टी जेट. N E T net. So tell me which one, कौन सा word? First word. तो हम first word पर circle करेंगे. Good. Next, what is this? Red. Red color. B E D bed. R E D red.
तो सेल सो टेल मी विच वर्ड इज़ करेक्ट सेकेंड वन. तो हम सर्कल करेंगे सेकेंड पर. एंड थर्ड पिक्चर टेल मी वॉट इज दिस. दिस इज लेग एल ई जी लेग एंड बी ई जी बैग. फर्स्ट वन लेग एंड नेक्स्ट टेल मी वॉट इज दिस. गुड वेट गीले कपड़े हैं. डब्ल्यू ई टी वेट एन ई टी नेट. गुड फर्स्ट वर्ड इज करेक्ट वेट डब्ल्यू ई टी वेट. वॉट इज दिस. दिस इज बेल डब्ल्यू ई एल एल वेल बी ई एल एल बेल. गुड द सेकेंड वर्ड इज करेक्ट बेल बी ई ई बी ई एल एल बेल. सो लुक एट द नेक्स्ट पिक्चर टेल मी वॉट इज दिस. दिस इज बी. गुड योर फर्स्ट वर्ड इज बी ई ई बी एस ई ई सी. सो टेल मी विच वर्ड इज करेक्ट. बताइए कौन सा वर्ड करेक्ट है. गुड फर्स्ट वर्ड इज करेक्ट बी ई ई बी. एंड लुक एट दिस पिक्चर वॉट इज दिस. दिस इज टेन टी ई एन टेन पी ई एन पेन. सो टेल मी विच वर्ड इज करेक्ट. गुड फर्स्ट वर्ड इज करेक्ट टी ई एन टेन. एंड लुक वॉट इज दिस. वेज. गुड डब्ल्यू ई जी वेज पी ई जी पैग. सो टेल मी विच वर्ड इज करेक्ट. गुड फर्स्ट वर्ड इज करेक्ट. एंड योर नेक्स्ट एक्सरसाइज इज मैच द वर्ड्स दैट राइम्स द सेम वन हैज बीन डन फॉर यू. हमें वो वर्ड्स को मैच करना है जिनकी राइम्स सेम हैं. और राइम्स वर्ड के बारे में तो मैंने आपको बताया है कि लास्ट की साउंड सेम होती है वो वर्ड्स हमारे राइम्स वर्ड कहलाते हैं. लुक पी ई टी पैट. सो लास्ट राइम वर्ड इज ई टी एट. सो लुक पी ई एन पैन टी ई एल एल टेल आर ई डी रेड एन ई टी नेट. गुड दिस वर्ड राइम्स आर सेम. इस वर्ड की राइम सेम है पी ई टी पैट एन ई टी नेट. तो पैट के मैचिंग किससे है. नेट से. नेट से की है. एंड योर सेकेंड वर्ड इज बी ई डी बैड. और बैड वर्ड की राइम्स वर्ड कौन सा है. ई डी एड पी ई एन पैन नो टी ई एल एल टेल नो आर ई डी रेड. गुड दिस वर्ड राइम इज सेम. इस वर्ड की राइम्स वर्ड हमारा सेम है बी ई डी बैड एंड आर ई डी रेड. गुड नेक्स्ट एच ई एन हैन पी ई एन पैन. सो दिस वर्ड एंड दिस वर्ड्स राइम्स वर्ड्स आर सेम. इन दोनों वर्ड्स की राइम्स वर्ड्स सेम हैं. बी ई जी बैग. सो फर्स्ट वर्ड तो हम मैच कर चुके हैं. सेकेंड वर्ड टी ई एल एल टेल आर ई जी रेड भी मैच हो गया है. एन ई टी रेड भी मैच हो गया है. एस ई ई सी सेम नो. पी ई जी पैग पैग वर्ड्स राइम्स आर सेम. इनका राइम वर्ड बी ई जी बैग पी ई जी पैग. बी ई एल एल बैल. लुक टी ई एल एल टेल बैल एंड टेल. नेक्स्ट बी ई ई बी. लुक द लास्ट वर्ड एस ई ई सी. इन दोनों वर्ड्स की राइम्स वर्ड
सेम है. एंड दिस इज़ योर कॉपी वर्क, और ये आपका कॉपी वर्क है. लुक एट द पिक्चर्स एंड राइट द करेक्ट नेम. आपको पिक्चर्स देखकर उसके करेक्ट नेम लिखने हैं. लुक, व्हाट इज़ दिस, दिस इज़ पेन. आपको यहाँ पेन की स्पेलिंग लिखनी है. एंड टेल मी व्हाट इज़ दिस, दिस इज़ टेन. आपको यहाँ टेन की स्पेलिंग लिखनी है. एंड व्हाट इज़ दिस, दिस इज़ एग. आपको यहाँ एग की स्पेलिंग लिखनी है. एंड व्हाट इज़ दिस, बी. आपको यहाँ बी की स्पेलिंग लिखनी है. अब तक तो आपको बहुत अच्छे से पैन, टैन, एग और बी की स्पेलिंग लर्न हो चुकी होगी. हैव अ नाइस डे.